आपने मिस्टर बीस्ट की ये आवाज तो सुनी होगी। अभी अभी हमें छोड़ा गया है एक अबैंडन सिटी के बीचों बीच। लेकिन दुनिया को ये नहीं पता कि इस आवाज को देने वाला डबिंग आर्टिस्ट कौन है। दरअसल ये है युद्धवीर दहिया, जिन्होंने अनगिनत मूवीज के लीड कैरेक्टर्स को अपनी आवाज दी है। यहाँ तक कि बॉलीवुड की कई फेमस मूवीज में काम भी किया है, जिन्हें आज हम मिस्टर बीस्ट की हिंदी आवाज से जानते हैं। लेकिन ऑडियंस की ज्यादा डिमांड के कारण मिस्टर बीस्ट ने इंडिया की 2 वॉइस को चुना है। युद्धवीर दहिया, जिनकी आवाज आप अब तक सुनते आए हो, लेकिन मितपैट ने कुछ दिन पहले मिस्टर बीस्ट वीडियो पर डबिंग की है। अभी अभी हमें छोड़ा गया एक अबैंडन सिटी के बीचों बीच और हम यहाँ पर 7 दिन बिताने वाले हैं। सब्सक्राइब कीजिए।